जीतना चाहते हो डॉलर और सस्ते गेमिंग पीसी तो आ जाओ इन्फिनिटी गैजेट में खेलना पड़ेगा एक गेम ऑफिस वालों के साथ खेलते। इधर आओ, इधर आओ, जल्दी आओ। $1 चाहिए? हाँ, क्यों नहीं? इंडिया का 80 रुपए होता है ऑलमोस्ट। यहाँ खड़े होकर के ये सामने है। अब बताओ ऊपर वाले से क्रॉस करोगे नीचे वाले से? जिसमें से चला जाए। चलो तुम किसी में से भी ट्राई करो, ये $1 हो सकता है, इसका बिना गिरना नहीं चाहिए वो। हार गया भाई। शाकिर आजा। तो भाई ये सारे $1 हार चुके हैं, $1 जाएगा अब मेरे जेब में। तुम भी पूरा करो यार, ऐसा थोड़ी होता है भाई। अब ये सब में बढ़ेगा भाई।